ਸਹੀ ਨਾ ਬਾਬਾ ਉੱਧਰ ਬਾਬਾ ਡਾਕਟਰ ਜੀ पुराने नकल का पड़वा कौटी खेलने मुकाबला करें बाबा सेरा कैंसर हो गया कुर्बान ऐसे आप कुर्सी हेलो मेरी क्या समझ मेरी क्या समझ पर्चा दे उठा जा गोली गोली ना चलावी मेरे सिर मार पिस्तौल थले बोल और थले को कैद हो जाएगा गोली नहीं चलानी मेरे पिस्तौल थले रख ले गुजारा कर 2-4 दिनों का गुजारा कर गुजारा नहीं अच्छा तू मनना भी नहीं ऐसे कर ना तेरे पैरी को दे तेरे को माफी मंगे दोवें की करो सुना है सलाह करके मेरा कुत्ते ना न्योले ना कौटी खेडे मुकाबला करे ला तेरे पैरी पै के मनावे चाहिए ठीक है ऐ हुण मान जा मैं जल्दी कर जल्दी ला बना पैरी पै के मुंडा रोस ओके अख ने लख बनानी है एनू मारना नहीं है ये जरा न्योला ही सत्ता ना लड़ाइया करता इन्हें तेरा सिर फटना चलाकी के नाल तेरा बाहर परे हो तेरे फटा मारा चल सिखाओ एना थारा रहना पैरा ना ए कौटी खेडे पहलवान कराटे मारे अख ना लख बना ओवे हथ मार ओए